अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सब कैसे हो? उम्मीद है सब खैरियत से होंगी। तो केपीके प्रोविंशियल असेंबली असिस्टेंट का जो पेपर था उसकी 47 एमसीक्यूज़ हमने पिछली 3 वीडियोस में सॉल्व की थी। मेरे पास जो पेपर था उसमें 48 से लेकर 66 तक जो एमसीक्यूज़ थी वो काफ़ी ब्लर थी, तो इसमें इसलिए मैंने यहाँ लिख कर इधर मैंने सॉल्व की है। तो 48 नंबर जो एमसीक्यू है, सर्कुलर इज ए फॉर्म ऑफ ओरल कम्युनिकेशन। तो इसमें ए नंबर जो ऑप्शन है हमारे पास ये करेक्ट वन है। items of business to be considered at a meeting is called agenda। ए नंबर ऑप्शन हमारे पास करेक्ट वन है। The ratio of two number A and B is 3:5. If 2 is added to both the number, the ratio becomes 2:3. Find B। तो B को इधर मैंने फाइंड किया है। B हमारे पास कितना है 10, तो इसमें B नंबर ऑप्शन हमारे पास करेक्ट वन है। इस तरह जो नेक्स्ट नंबर एमसीक्यू है, द प्लेन फॉर ए रेक्टेंगुलर एरिया इज ड्रॉन to a scale of 1:500 if the length and breadth and the plane is 30 centimeter and 20 centimeter, find the actual area। तो एक्चुअल एरिया इधर मैंने फाइंड की है 15,000 मीटर स्क्वायर, तो इसमें डी नंबर ऑप्शन हमारे पास करेक्ट वन है। इस तरह जो नेक्स्ट नंबर एमसीक्यू है, द लेंथ एंड ब्रेथ ऑफ ए रेक्टेंगल आर इन द रेशियो 5:4, फाइंड इट्स पेरीमीटर इफ इट्स एरिया इज 180 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो पिरामिड मैंने फाइंड किया है इधर 44 सेंटीमीटर, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन हमारे पास करेक्ट वन है। इस तरह जो नेक्स्ट नंबर एमसीक्यू है, ए पर्सन बॉट एन आर्टिकल एंड सोल्ड एट ए लॉस ऑफ 10%। If he had bought it for 20% less and sold it for Rs 55 more, he would have had a profit of 40%। The CP of the article is। तो CP of the article इधर मैंने फाइंड किया है 250। ठीक है, तो इसमें हमारे पास कौन सा ऑप्शन अब करेक्ट वन है? ये वाला जो ऑप्शन जो हमारे पास करेक्ट वन है। इस तरह जो नेक्स्ट नंबर एमसीक्यू है, द कॉस्ट price of an article which is being sold at a gain of 12% yield Rs6 more than when it is sold at a loss of 12% is। तो इसमें 25 ये वाला ऑप्शन हमारे पास करेक्ट वन है। इधर आप लोग देख सकते हो, इधर मैंने सॉल्व किया है। जो नेक्स्ट नंबर एमसीक्यू है, ए मैन सेल्स ए कार टू हिज फ्रेंड एट 10% लॉस इफ द फ्रेंड सेल्स इट फॉर Rs 54,000 and gain 20%, the original CP of the car was। तो इधर सॉल्व किया है मैंने, कितना आए है 5,000, तो इसमें ये वाला ऑप्शन हमारे पास करेक्ट वन है। इस तरह जो नेक्स्ट नंबर एमसीक्यू है, वन रूट ऑफ द क्वाड्रेटिक इक्वेशन x² - 12x + a = 0 इज थ्राइस द अदर, फाइंड द वैल्यू ऑफ a। तो a की वैल्यू हमारे पास क्या है 27, तो इसमें हमारे पास बी नंबर ऑप्शन करेक्ट वन है। इस तरह जो नेक्स्ट नंबर एमसीक्यू है, द सम ऑफ द स्क्वायर ऑफ टू कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर एक्सीड देयर प्रोडक्ट बाय 91, फाइंड द इंटीजर। तो इंटीजर हमारे पास कितना आए हैं, जो तो टू कंसेक्यूटिव इंटीजर हमारे पास 9 और 10 आए हैं, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन हमारे पास करेक्ट वन है। इस तरह जो नेक्स्ट नंबर एमसीक्यू है, द सम एंड द प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स ऑफ द क्वाड्रेटिक इक्वेशन x⁻² + 20x + 3 = 0 आर। तो ये -20 और 3, ये सी नंबर ऑप्शन हमारे पास करेक्ट वन है। नेक्स्ट नंबर जो एमसीक्यू है, द एवरेज ऑफ 13 नंबर इज 60, एवरेज ऑफ द फर्स्ट 7 ऑफ देम इज 57 एंड दैट लास्ट 7 इज 61, फाइंड द 8 नंबर। तो 8 नंबर हमारे पास 46 आए हैं, तो ए नंबर ऑप्शन इसमें हमारे पास करेक्ट वन है। इस तरह जो नेक्स्ट नंबर एमसीक्यू है, इन ए चेस टूर्नामेंट ईच ऑफ 6 प्लेयर्स विल प्ले every other player exactly once, how many makes will be played during the tournament। तो इसमें हमारे पास 15 नंबर जो ऑप्शन है ये हमारे पास करेक्ट वन है, बी नंबर ऑप्शन।
इसका जो नेक्स्ट नंबर MCQ है, Arania is twice as old as Salma. 3 years ago he was 3 times as old as Sunira. The present age of uh, Ariana is, तो इसमें हमारे पास, इसको आप लोग जो है सॉल्व करें। इसमें थोड़ा कंफ्यूजन है, लेकिन मेरे ख्याल में इसमें डी नंबर जो ऑप्शन है ये हमारे पास करेक्ट वन है। इस MCQs को आप लोग खुद सॉल्व करें, लेकिन मेरे मुताबिक ये मैंने सॉल्व किया था, तो इसमें डी नंबर ऑप्शन आई थिंक ये करेक्ट वन है। इस तरह जो नेक्स्ट नंबर MCQ है, फियर, थ्रेट, एंगर, तो इसके बाद क्या आएगा, प्रोवोकेशन। ए नंबर ऑप्शन इसमें हमारे पास करेक्ट वन है। इस तरह जो नेक्स्ट नंबर MCQ है, ट्रेलर, हॉर्स, सॉरी ट्रैक्टर, ट्रेलर, हॉर्स, उसके बाद क्या आएगा, कार्ट। ठीक है, ये बी नंबर ऑप्शन हमारे पास करेक्ट वन है। इस तरह जो नेक्स्ट नंबर MCQ है, द वर्ल्ड विच इज डिफरेंट फ्रॉम द रेस्ट, तो इसमें ये बी नंबर जो ऑप्शन है वे, ये हमारे पास करेक्ट वन है। चूज द वर्ल्ड विच इज लीस्ट लाइक द अदर वर्ल्ड्स, तो इसमें क्लब जो है ये हमारे पास करेक्ट आंसर है। और जो मज़ीद MCQs है इसको हम नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह सॉल्व करेंगे।